नान भी आ गया भैया। आओ आने दो। एक काम करो हाँ। नहीं थैंक यू। खाते हुए भी ले लेना। खाते में हाँ नान अच्छी खासी हो रहा साथ की भी नहीं है, कोक, पानी का बोतल, फिश। हाँ लस्सी। क्या चाहिए? चाय पीना। मैं आधी कोक लूँ। एक कोक ले आओ और एक पानी छोटा ना। हाँ हाँ चटका लगेगा। चना बहुत अच्छा टेस्ट है इसका। चने अच्छा अब मैं समझे क्यों कर रहा है। ओह माय गॉड। समझदार हो है। ये पूरा YouTube पे आएगा। हाँ फिश। मुझे तो कर रहा हूँ। ये फिश कौन सी है? ये फिश है। रहू है। पापलेट। ये पापलेट नहीं रहू। इधर ग्लास में निकाल दो। हाँ मुझे थोड़ा सा देना, मुझे हिचकी लग जाएगी। हिचकी लगी। बस